नमस्कार दोस्तों, मैं अमित वर्मा आप सभी का एस एच एस एम मेडिसिन नॉलेज में आप सभी का स्वागत करता हूं। पहले की तरह आज मैं एक नए प्रोडक्ट के विषय में जानकारी साझा कर रहा हूं, जिसका नाम है टीमिंग सिरप। टीमिंग सिरप सर्दी के मौसम में अधिकांश बच्चों को सर्दी लग जाता है। डॉक्टर द्वारा अधिकांशतः लिखे जाने वाले प्रोडक्ट है। टीमिंग सिरप यह दो दवाइयों से मिलकर बना है। पहला फेनिल फेरिन 5 मिलीग्राम, दूसरा क्लोरोफेनिकल मैलेट्स 2 मिलीग्राम। यह प्रत्येक 5 ml कंटेन में बना है और 60 ml के बॉटल पैक में बाज़ार में उपलब्ध है। सिरप का जो कलर है वह सनसेट येलो कलर में है और इसका फ्लेवर जो है ऑरेंज फ्लेवर टेस्ट में है, जो बच्चों को पसंद आता है। लक्षण के रूप में नाक का बहना, बार बार छींक आना, नाक बंद हो जाना जिसे श्वास लेने में तकलीफ होते हैं, नाक में खुजली हो रहा हो या फिर गला में खिचखिच हो रहा हो, आँखों में खुजली होना या फिर आँखों से पानी आ रहा है, श्वास लेने में तकलीफ हो जाती है जब श्वास नली में सूजन हो जाता है। इसी को ठीक करने के लिए डॉक्टर्स टीमिंग सिरप प्रिस्क्राइब करते हैं। उपयुक्त सभी लक्षण या 1-2 लक्षण होने पे बच्चों को दिया जाता है। डोजेस के रूप में 4 साल के नीचे देने के लिए आपको डॉक्टर से सलाह लेना चाहिए। 4 से 6 साल के बच्चे को 2.5 ml दिन में 6 बार देना चाहिए, यानी कि प्रत्येक 4 घंटा में। 24 घंटा में 15 ml से अधिक नहीं देना चाहिए। 6 से 12 साल के बच्चों में 5 ml प्रत्येक दिन 6 बार दे सकते हैं, 4-4 घंटे के अंतराल में। इसमें 24 घंटा में 30 ml तक दिया जा सकता है, इससे अधिक नहीं। टीमिंग सिरप 7 दिन से अधिक नहीं देना चाहिए। बच्चों में कब नहीं देना चाहिए? जैसे बच्चों में लीवर का प्रॉब्लम हो, किडनी का प्रॉब्लम हो, कार्डियोवैस्कुलर डिजीज़ हो, हाइपरटेंशन हो, डायबिटीज़, मेलिटस एंड ग्लूकोमा जैसे बीमारी अगर बच्चों में हो तो टीमिंग सिरप प्रिस्क्राइब नहीं करना चाहिए। कॉमन साइड इफ़ेक्ट में डोजिनेस, नोशिया, वोमिटिंग हो सकता है। इस प्रोडक्ट का मार्केटिंग जो है GSK ग्लेक्सो स्मिथ क्लाइन के द्वारा मार्केटिंग किया जाता है। इसका प्राइस जो है 60 ml बॉटल पैक में आता है और प्राइस 90 रुपया 75 पैसा पड़ता है। अगर हमारी जानकारी अच्छी लगती हो तो इसे वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के बीच में शेयर करें। धन्यवाद।